देखिए भाई लोग, यही है अपर घाघरी वाटरफॉल नेत्रहाट का। वो देखिए वहाँ से रास्ता है, ऐसे ऐसे उतर के आप आएंगे नीचे तक। वैसे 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 या तो उधर से भी उतर सकते हैं, वो रास्ता दिया हुआ है, और उधर से फिर जाके वहाँ अपना फ़ोटो खिंचवा सकते हैं। ज़्यादा बड़ा फॉल नहीं है, छोटा ही फॉल है। वहाँ पानी गिर रहा है वहाँ से, वहाँ देखिए पानी गिर रहा है वहाँ से। और ये कुछ कुछ जमा है थोड़ा बहुत पानी, और उधर धीरे धीरे पानी बह रहा है। इसी को अपर घाघरी वाटरफॉल बोला जाता है। अभी तो लोअर घाघरी गए थे, लेकिन वहाँ तो बंद था, वहाँ तो जाने दिया गया नहीं।